सबसे पहले आप ये सुनिए, ये सुनिए, ये सुनिए, ये भी सुनिए। तो ऐसे ही साउंड इफेक्ट जो कि फनी वीडियो पर लगते हैं, यानी जो भी कॉमेडी बनाते हैं, जैसे इंस्टाग्राम पर बनाते हैं। अभी के टाइम पर बहुत सारे लोग हैं जो कि इंस्टाग्राम पर फनी कॉमेडी वीडियो ये सब बनाते हैं, तो उसको ये तक नहीं मालूम होता कि ये सब जो है साउंड इफेक्ट कहाँ से लाएंगे। फिर हम आपको ये बताएंगे कि आप लोग एक ही क्लिक पर आप लोग को डाउनलोड कर सके, बहुत सारा वहाँ पर एक ही वेबसाइट पर आप लोग को साउंड इफेक्ट मिल जाएगा। तो आप लोग भी कैसे उसे यूज करिएगा और कैसे उसे डाउनलोड करना है वो सब भी दिखाएंगे। तो वीडियो पर बने रहना है। और बहुत सारे लोग इसी पर कमेंट करते थे कि कैसे फनी वीडियोस का है, हम लोग साउंड इफेक्ट लाएंगे जो कि एक ही जगह पर मिलेगा। तो आज के वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे, तो वीडियो पर बने रहना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग को चल जाना है गूगल पर। जैसे हम यहाँ पर गूगल पर चले गए, अब यहाँ पर सर्च करना है माई स्टैंड, यानी आप लोग गूगल पर जाइए या तो फिर कोई भी ब्राउजर पर चल जाइए। अब यहाँ पर सर्च करना है माई स्टैंड। जैसे हम यहाँ पर सर्च कर लिए, अब उसके बाद पहले वाले वेबसाइट पर आप लोग को क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर रेड रेड दिख रहा है तो इसी पर आप लोग को क्लिक कर देना है। अब आपको दिखाते हैं कैसे यहाँ पर आप लोग फनी को डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे फनी को ढूंढ सकते हैं। जैसे यहाँ पर मेरा बटन टाइप का दिख रहा है, तो उसी बटन पर जैसे हम क्लिक करते हैं, उसके बाद देखिए फिर यहाँ पर देख लीजिए, अब देखिए, अब ये भी देख लीजिए और ये भी देख लीजिए आप। तो ऐसे बहुत सारे यहाँ पर जो मिलेगा। तो आप लोग यहाँ जैसे फावला पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर दिख रहा है, नीचे पर क्लिक कर देना है इसे डाउनलोड करने के लिए। अब नीचे स्क्रॉल करते हुए आइए, यहाँ पर देखिए डाउनलोड MP3, आप लोग को इसी पर क्लिक कर देना है। जैसे हम यहाँ पर क्लिक किए, अब देखिए मेरा यहाँ पर डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। जैसे हम यहाँ पर देखिए मेरा यहाँ पर डाउनलोड हो गया। अब यहाँ पर प्ले करके भी सुना देते हैं आपको। जैसे यहाँ पर देख लीजिए, अब देखिए कुछ इस प्रकार से मेरा आ गया। अब इसे यूज करने सिखाते हैं। सबसे पहले आप लोग को VN ऐप पर चल जाना है, या तो फिर आप कोई भी कैपकट या तो फिर VN ऐप चलाते हैं, काइनमास्टर चलाते हैं या फिर इंस्टा का एडिट ऐप चलाते हैं, तो वहाँ पर जाके वहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अब इसे हम VN से सिखा देते हैं, चलिए दिखा देते हैं। सबसे पहले आप लोग को VN ऐप को खोल लेना है। उसके बाद आप लोग यहाँ पर अपने वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे हम यहाँ पर एक वीडियो सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे हम प्लस पर गए, अब न्यू प्रोजेक्ट पर गए, वीडियो पर गए। अब देखिए मेरे यहाँ पर एक वीडियो है। अब जैसे इस पर क्लिक कर दिए, अब नेक्स्ट कर दिए। अब यहाँ पर देख लीजिए, नेक्स्ट करने के बाद आप लोगों को कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखेगा, देख लीजिए। अब देखिए यहाँ पर दिखेगा टैप टू म्यूजिक, यहाँ पर ऐड करना है, अब जाना है। अब म्यूजिक पर आप लोग को क्लिक कर देना है। अब देखिए योर्स पर चल जाइए, उसके बाद यहाँ पर देखिए म्यूजिक लाइब्रेरी। अब देखिए यहाँ पर मेरा आ गया। अगर शो नहीं कर रहा है तो आप लोग यहाँ से डायरेक्ट शेयर करके यहाँ पर ला सकते हैं। अब देखिए म्यूजिक लाइब्रेरी में गए, अब यहाँ पर यूज पर क्लिक कर दिए। अब इसे यहाँ पर डन कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर डन कर दिए, जैसे हम यहाँ पर इसे सेट करना है, जैसे हम यहाँ पर सेट कर दिए। अब देखिए यहाँ पर तो यहाँ पर आ गया। तो आप लोग भी कुछ इस प्रकार से कर सकते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा कमेंट पर जरूर बताना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।